तो भैया बहुत सारे लोगों को कन्फ्यूज़न रहता है कि डीजल इंजन में कितने लीटर डीजल आ जाता है, तो आज मैं आपको बताता हूँ। ये रहा भैया डीजल इंजन, ये रहा इसका स्केल नापने वाला, और ये है 5000 लीटर। 5000 लीटर का कुल तेल इसमें पता चल जाता है कितना भरा हुआ है। ये इसका टैंक, ये और चीज़ें, ये तेल भरने का, निकालने की सोचना ही मत, आरपीएफ तैयार रहती है और निकाल भी नहीं पाओगे, पूरी सिक्योरिटी कर रखी है। तो ये बहुत से लोगों को कन्फ्यूज़न रहता है। आपकी बाइक स्कूटी में जितना भी आता हो, इसमें 5000 लीटर आता है।